Hello friends, welcome to EduTap. I am your mentor Prakash. I am a company secretary and a law graduate. And those who are preparing for SEBI Grade A legal officer examination, there is a good news and a big announcement for them that the notification of SEBI Grade A legal officer examination is released by the SEBI. So, jo bhi law graduates hain jo is vacancy ke liye prepare kar rahe the, so there is a good announcement that the notification is released by the SEBI. So, this is a great opportunity for them who want to prepare for this examination and those who are already preparing for this examination, right? So, let's understand the notification in detail. So, friends, here is the notification by the SEBI. We are going to talk about the legal stream, right? Legal examination के बारे में हम discuss करने वाले हैं, so we will be discussing about the legal stream. So here you can see that the online application will start from January 5th, that is from today onwards, and it will continue to January 24, 2022, right? So यहाँ पे आज से that is 5th January 2022 से application form fill होना start हो जाएंगे, and it will continue till 24th January 2022. Next thing is what is the date for phase 1 online examination? So it will be 20th February. So 20th February 2022 ko phase 1 online examination will be conducted. This means that you have 45 days in your hand. You have around 45 days in your hand. तो ये 45 days को आप बहुत बहुत ही अच्छी तरीके से आपको utilize करना है. And believe me, if you are utilizing these 45 days properly and effectively, you will going to clear this examination, right? Friend, believe me, this is going to be the I can say the life changing experience for those who are preparing for this examination if they put all their efforts in these 45 days, right? If we talk about phase 2 online examination, so phase 2 online examination will be conducted on March 20th, 2022. So 20th March ko phase 2 online examination jo hai wo conduct hone wala hai is examination ka. And if we talk about phase 3, that is interview. So friends, interview will be the date of interview will be intimated over the period of time, theek hai? तो आई होप आपको क्लैरिटी है यहाँ पर दैट फेज वन इज 20 फेज वन विल बी कंडक्टेड ऑन 20th फरवरी, फेज टू विल बी कंडक्टेड ऑन 20th मार्च, एंड फेज थ्री दैट इज इंटरव्यू के जो डेट्स हैं दैट विल बी इंटीमेटेड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, बट द डेट ऑफ एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन विल स्टार्ट फ्रॉम टूडे दैट इज फ्रॉम 5th जनवरी 2022 एंड इट विल कंटिन्यू टिल 24th जैन 2022, राइट? नेक्स्ट देखते हैं क्या इसमें. नेक्स्ट थिंग इज अबाउट द वैकेंसीज. फ्रेंड्स, हम बहुत ज्यादा वेट कर रहे होते हैं, बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है हमें वैकेंसीज जानने के लिए. सो वैकेंसीज आर वेरी गुड. हियर यू कैन सी दैट 16 वैकेंसीज आर देयर फॉर लीगल स्ट्रीम. ठीक है, तो लीगल स्ट्रीम के लिए 16 वैकेंसीज हैं. इफ वी सी द ब्रेकअप ऑफ दीज वैकेंसीज कैटेगरी वाइज, सो हियर यू कैन सी दैट 11 वैकेंसीज आर फॉर जनरल कैंडिडेट्स, 2 वैकेंसीज आर फॉर ओबीसी कैंडिडेट्स, 1 वैकेंसीज ईच फॉर एससी एसटी एंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स, राइट फ्रेंड्स? सो टोटल देयर आर 16 वैकेंसीज. तो 16 वैकेंसीज है, बहुत ही अच्छी वैकेंसीज है. यू कैन स्टार्ट द प्रिपरेशन फॉर दिस एग्जामिनेशन. बिलीव मी, इफ यू स्टार्ट द प्रिपरेशन फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स, यू कैन क्लियर दिस एग्जामिनेशन वेरी इजिली. बट द थिंग इज दैट यू हैव टू हैव द डायरेक्टेड अप्रोच, यू हैव टू हैव फोकस्ड अप्रोच, राइट? इफ वी टॉक अबाउट द एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होने वाली है, सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड ऑल दीज क्राइटेरियाज. कोई भी क्राइटेरिया चेंज नहीं हुए हैं जो हमने डिस्कस किए हैं यूट्यूब सेशंस में. द क्राइटेरियाज आर एंटायरली सेम एक्सेप्ट फ्यू थिंग्स जो हम डिस्कस करने वाले हैं अभी. बट यहाँ पे अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो वो भी सेम है. दैट इज यू हैव टू हैव द बैचलर्स डिग्री इन लॉ फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट. ठीक है, आपको बैचलर्स डिग्री चाहिए, आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, आपको कोई भी मास्टर डिग्री नहीं चाहिए. वॉट इज नीडेड इज यू जस्ट हैव टू हैव द बैचलर्स डिग्री इन लॉ फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट. और जो एस्पिरेंट्स जो कि फाइनल ईयर एग्जामिनेशन में अपियर हुए हैं अपने बैचलर्स डिग्री लेवल में, आर दे एलिजिबल और नॉट? यस, दे आर एलिजिबल. देयर इज अ क्लैरिफिकेशन फ्रॉम द सेबी दैट कैंडिडेट्स हु हैव अपियर फॉर द फाइनल एग्जामिनेशंस एंड वेटिंग फॉर द रिजल्ट्स आर एलिजिबल. ठीक है, तो जो फाइनल एग्जाम में जो भी कैंडिडेट्स अपियर हो चुके हैं और वेट कर रहे हैं अपने फाइनल रिजल्ट्स का, दे कैन अपियर, दे आर एलिजिबल फॉर दिस एग्जामिनेशन फॉर ऑल द फेजेस, फेज वन, फेज टू एज वेल एज फेज थ्री. ठीक है, तो आप पूरे प्रोसेस के लिए आप एलिजिबल हैं यहाँ पर. However, the offer to join SEBI to the selected candidate shall be subject to production of necessary documents evidencing successfully obtaining the requisite qualification. But in case अगर आप तीनों phases clear कर जाते हैं और आपको selection आपका selection हो जाता है, so before joining the SEBI you have to produce the document. Which document? That is bachelor's degree in law. So before joining the SEBI you have to have the bachelor's degree in law from a recognized university or
इंस्टीट्यूट. ठीक है फ्रेंड्स, आई होप यू गॉट द क्लैरिटी दोज हु हैव अपीयर्ड इन देयर फाइनल एग्जामिनेशन. सो इफ यू टॉक अबाउट द एज लिमिट, तो एज लिमिट भी सेम है, दैट इज अ कैंडिडेट मस्ट नॉट हैव एक्सीडेड द एज ऑफ 30 years. ठीक है, बट जो कट ऑफ डेट ली गई है इस एज को कैलकुलेट करने की, दैट इज December 31, 2021. ठीक है, सो December 31, 2021 तक जो भी कैंडिडेट्स 30 years ऑफ एज के नहीं हुए हैं, दे आर एलिजिबल टू अपियर इन दिस एग्जामिनेशन. दे कैन फिल द एप्लीकेशन फॉर्म फॉर दिस एग्जामिनेशन. राइट, यहाँ पे ये भी दिया गया दैट अ कैंडिडेट मस्ट हैव बीन बोर्न और आफ्टर January 1, 1992. ठीक है, तो आपका जो बर्थ है वो January 1, 1992 के बाद होना चाहिए, या तो January 1, 1992 या January 1, 1992 के बाद. राइट, देन इन दैट केस यू आर एलिजिबल टू अपियर इन दिस एग्जामिनेशन. अपर एज लिमिट की अगर हम बात करें तो रिलैक्सेशन है अप टू मैक्सिमम 5 years फॉर कैंडिडेट्स बिलोंगिंग टू शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब. SC/ST के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 5 years की एग्जम्पशन है, दैट इज 30+5, 35 years हो जाएगा यहाँ पर. और जो भी कैंडिडेट्स ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए जो एग्जम्पशन दी गई, दैट इज 3 years. तो 30 years + 3, दैट इज 33 years. ठीक है, सो आई होप इन सारी चीजों के रिगार्डिंग आपको क्लैरिटी है, बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड ऑल दिस क्राइटेरियाज वेरी वेल. नेक्स्ट इफ वी टॉक अबाउट किस तरीके से एग्जामिनेशन का पैटर्न होने वाला है, तो पैटर्न में भी कोई चेंज नहीं है, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द पैटर्न. पैटर्न भी सेम है, दैट इज फेज वन ऑनलाइन एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें तो एन ऑनलाइन स्क्रीनिंग एग्जामिनेशन कंसिस्टिंग ऑफ 2 papers मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ऑफ 100 marks ईच will be held on Feb 2022. ये हम डिस्कस कर चुके हैं. सो पेपर वन में यू हैव टू, देर इज अ मैक्सिमम मार्क विल बी 100 marks एंड यू हैव टू स्कोर 30%. द कट ऑफ इज 30%. राइट, सो पेपर वन का अगर हम बात करें तो यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे रिलेटेड टू जनरल अवेयरनेस, रिलेटेड टू योर इंग्लिश लैंग्वेज, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड टेस्ट ऑफ रीजनिंग. ठीक है, इन चार कंपोनेंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे पेपर वन में, एंड द कट ऑफ फॉर दिस पेपर वन इज 30%. 30% only, that is you have to score 30 out of 100. ठीक है फ्रेंड्स, यहां पर आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम जो है मैक्सिमम मार्क्स 100 है एंड कट ऑफ इज 30% है. सो आपको मैक्सिमम, आपको मिनिमम 30 मार्क्स यहां पर लेकर आने हैं इन ऑर्डर टू क्लियर पेपर वन ऑफ फेज वन. ठीक है, और यहां पर जो ड्यूरेशन होने वाला है दैट इज गोइंग टू बी द 60 minutes. तो दोस्त जिनको भी फियर है रिगार्डिंग द प्रिपरेशन ऑफ पेपर वन, सो फ्रेंड्स आपके लिए बहुत ही अच्छा क्राइटेरिया रखा गया दैट यू हैव टू जस्ट स्कोर 30% इन ऑर्डर टू क्लियर दिस पेपर इटसेल्फ. तो आपको बहुत ज्यादा एफर्ट्स की जरूरत नहीं है. अगर आप सोच रहे हैं कि एग्जाम पेपर कैसे प्रिपेयर करूंगा, बहुत ज्यादा एफर्ट्स की जरूरत नहीं है क्योंकि कट ऑफ 30% है. इफ यू टॉक अबाउट पेपर टू, दैट इज लीगल स्ट्रीम पेपर, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहले भी सेशंस में, तो यहां पर भी सेम 100 मार्क्स का पेपर होने वाला है and the time allotted will be 40 minutes. वो भी सेम है, उसमें भी कोई चीज नहीं है. That is you have to cover 50 questions in 40 minutes. ठीक है, आपको 40 minutes में 50 questions cover करने हैं, attempt करने हैं. And for that the weightage is that the cutoff is 40%. ठीक है, यहाँ पे cutoff 40% दिया गया है. इसका क्या मतलब, इसका मतलब है कि आपको 40 out of 100 score करना पड़ेगा in order to clear paper 2 of phase 1. सो आई होप आपको क्लैरिटी है. ठीक है, बट यहाँ पे जो एग्रीगेट कट ऑफ है वो 40% होना चाहिए. अगर हम सेपरेट कट ऑफ की बात करें, सो पेपर वन का सेपरेट कट ऑफ इज 30%, पेपर टू का सेपरेट कट ऑफ इज 40%. बट इफ यू टॉक अबाउट एग्रीगेट कट ऑफ, देन इट इज 40%. वॉट डज दैट मीन, इट मीन दैट आउट ऑफ 200 यू हैव टू स्कोर 80 marks. ठीक है, इंक्लूडिंग ये कट ऑफ, अगर आपने ये भी कट ऑफ क्लियर कर लिया, 30 marks यहाँ पे आपने 30 marks स्कोर कर लिया और यहाँ पे आपने 40 marks स्कोर कर लिया है, तो आपका 70 marks हो जाएंगे. बट 70 marks में आप क्लियर नहीं कर पाएंगे फेज वन. फॉर क्लियरिंग फेज वन यू हैव टू स्कोर एटलीस्ट 80 marks आउट ऑफ 200. तो आई होप आपको ये क्लैरिटी है इसके रिगार्डिंग. राइट, नाउ लेट्स मूव टू डिस्कस अबाउट द फेज टू. बट उससे पहले फेज वन के रिगार्डिंग और भी चीजें यहाँ पे दी हुई है, लाइक द देयर शैल बी अ नेगेटिव मार्किंग फॉर 1/4 ऑफ मार्क्स असाइंड. ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, इसमें भी कोई चेंजेस नहीं है. 1/4 विल बी द नेगेटिव मार्किंग फॉर द पेपर वन एंड पेपर टू. ठीक है, पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रखी गई है 1/4 की. देयर शैल बी अ कट ऑफ ऑफ मिनिमम 30% फॉर पेपर वन, जो क्राइटेरिया हम डिस्कस कर चुके हैं, द सेम. नो सेक्शनल कट ऑफ शैल बी देयर. तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है उनके लिए जिनको प्रॉब्लम है किसी एक कंपोनेंट में, लाइक क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में या तो रीजनिंग एबिलिटी में. तो उनके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है दैट देयर विल बी नो सेक्शनल कट ऑफ. ठीक है, तो आप कहीं से भी कितने चारों कंपोनेंट जो हमने पेपर वन का डिस्कस किया था उनमें से आप किसी में भी स्कोर कर सकते हैं ज्यादा, जो भी आपके स्ट्रेंथ एरियाज हैं, और वहां से आप इजिली 30% जो आपका कट ऑफ है वो आप स्कोर करके पेपर वन क्लियर कर सकते हैं. राइट,
and cutoff of minimum 40% for paper 2 in phase 1 that we have already discussed. Candidates would need to secure separate cutoff in each paper as mentioned at point number 2 that we have discussed above, as well as aggregate cutoff marks of 40%. We have discussed kar chuke 30% for paper 1, 30% 40% for paper 2, but aapko jo combined score lana hai wo aapko 40% lana hai, that is 80 out of 200 marks in phase 1, right? To ye wahi cheeze yahan par discuss ki gayi hain. Subject to the criteria mentioned above, all the candidates who clear phase 1 shall be shortlisted for phase 2. ठीक है, जो भी candidates phase 1 clear कर लेंगे, उनको phase 2 के लिए shortlist कर लिया जाएगा. List of candidates shortlisted for phase 2 will be made available on SEBI website. ठीक है, तो I hope आपको यहाँ पे pattern के regarding, phase 1 के regarding कोई भी doubt नहीं है. Let's discuss the pattern of phase 2. So अगर हम phase 2 के pattern की अगर हम बात करें friends, so an online examination consisting of two papers, यहाँ पर भी two papers होने वाले हैं, 100 marks each. That will be held on 20th March 2022. Paper 2, ठीक है, so यहाँ पे legal की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 20th March 2022 को phase 2 का examination होने वाला है. यहाँ पर भी there will be two components, that is paper 1 as well as paper 2. If you talk about the paper 1, the paper 1 English, that is descriptive test होने वाला आपका, जहाँ पर आपको keyboard की help से आपको appear करना पड़ेगा, attempt करना पड़ेगा English का paper, right? This is going to be the maximum of 100 marks. 100 मार्क्स का होने वाला है, एंड फॉर दैट यू विल बी गिवन 60 मिनट्स. इसका भी कट ऑफ जो है वो 30% रखा गया, राइट? सो कट ऑफ विल बी 30% एंड द वेटेज इज 1/3. तो यहां पर फेज 2 में वेटेज भी ऐड कर दिया गया है, तो वेटेज विल बी 1/3 फॉर पेपर 1, दैट इज फॉर डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश वाला कंपोनेंट के लिए. इफ वी टॉक अबाउट पेपर 2, सो अगेन यहां पे लीगल वाले की बात करें, सो देयर विल बी अ मैक्सिमम मार्क्स ऑफ 100 मार्क्स, राइट? For that 40 minutes will be allotted to you. इसका मतलब same ही है, तो pattern एकदम same है यहाँ पर. Phase 2 और phase 1 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी आपको 50 questions जो है, that is 50 questions जो है वो आपको 40 minutes में attempt करने हैं. 50 questions will be of 2 marks each. ठीक है friends? Then cut off जो है यहाँ पे 40% होने वाला है and weightage 2/3. So friends यहाँ पर आप focus करें that weightage is 2/3 and weightage for paper 1 is 1/3. ठीक है, तो यहाँ पर weightage जो है वो legal वाले का 2/3 दिया गया है, and this is very important. क्यों? वो अभी हम discuss करते हैं. So there shall be friends aggregate cutoff की अगर हम बात करें, same जैसा हमने phase 1 में discuss किया था, so phase 2 में अगर हम aggregate cutoff की बात करें, so this is the 50%. ठीक है, यहाँ पे 50% aggregate cutoff है. ये change क्यों हुआ? शायद यहाँ पर लास्ट टाइम 40% था, इस बार यहाँ पे 50% का एग्रीगेट कट ऑफ जो है वो रखा गया है. ठीक है, फेज वन में अगर हम देखें तो फेज वन में इट वॉज 40%, बट यहाँ पे 50% का एग्रीगेट कट ऑफ रखा गया है. ठीक है, तो आपको यहाँ पे इंडिविजुअल कट ऑफ तो आपको करना ही है, स्कोर करना है. उसके बाद अगर आप एग्रीगेट कट ऑफ की बात करें, सो इट इज 50% फॉर बोथ पेपर 1 एज वेल एज पेपर 2. So there shall be negative marking of 1/4. यहाँ पर भी negative marking का provision है for paper 2 in phase 2. ठीक है, paper 2 of phase 2, that is for legal वाले paper के लिए. Paper 1 के लिए negative marking नहीं, because it is this is the paper of descriptive English. ठीक है, अगर हम paper 2 की बात करें तो यहाँ पर 1/4 की negative marking है. There shall be a cut off of minimum 30% for paper 1 and cut off of minimum 40% for paper 2. Same जो हम discuss कर चुके हैं. Candidates would need to secure separate cut off in each paper as mentioned at point number 4 in this point, that is above, as well as aggregate cutoff marks of 50%. ठीक है, यहाँ पे aggregate cutoff marks जो है वो आपको 50% यहाँ पर score करना है. ये भी हम discuss कर चुके हैं, और weightage भी हमने discuss कर लिया कि 1/3 जो है वो paper 1 के लिए है और 2/3 जो है वो paper 2 के लिए, that is आपके legal वाले paper के लिए. ठीक है, और यहाँ पर subject to the criteria mentioned above, candidates equaling 3 times the number of vacancies shall be shortlisted in order of merit for phase 3, that is for interview. ठीक है friends, तो यहाँ पर जो भी जितनी भी number of vacancies है, like यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे केस में 16 vacancies है, तो 48 candidates को जो है वो इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा. दैट इज 3 times जो भी नंबर है यहाँ पर उनको कॉल किया जाएगा इंटरव्यू वाले प्रोसेस के लिए, दैट इज फेज 3 के लिए. एंड ऑल क्वेश्चन पेपर्स इन बोथ द फेजेस एक्सेप्ट द टेस्ट ऑफ इंग्लिश विल बी सेट बाइलिंगुअली इन हिंदी एंड इंग्लिश. ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट इफ दे आर नॉट कंफर्टेबल इन हिंदी, सो देयर इज द ऑप्शन ऑफ पेपर इन इंग्लिश, एंड दोज हु आर नॉट कंफर्टेबल इन इंग्लिश तो वो हिंदी में भी एग्जाम अपीयर कर सकते हैं, देयर इज द ऑप्शन. सो दैट इज द पेपर विल बी सेट बाइलिंगुअली बोथ इन हिंदी एज वेल एज इन इंग्लिश. ठीक है फ्रेंड्स,
So if we talk about phase third, that is interview. So only the shortlisted candidates will be called for interview. Application fee shall not be refunded to the candidates not shortlisted for phase two and interview. And candidate may opt for interview either in Hindi or English. ठीक है? तो जिनके लिए Hindi और English again कोई problem है, तो वो respective language को जिसमें they are comfortable, they can choose that language. ठीक है? For interview purpose. And the weightage of marks obtained in phase 2 will be 85%. This we have already discussed throughout our different sessions. That phase 2 का जो weightage होता है वो 85% होता है. और one thing you need to remember that 2/3 जो weightage होता है वो phase 2 में paper 2 का होता है. That we have discussed. और 85% overall हमारा phase 2 का weightage होता है, right? So कहने का मतलब है paper 2, that is the legal stream paper, plays a very important role in this examination, right? While marks obtained in interview shall be given a weightage of 15%. ठीक है, तो interview के लिए 15% का weightage रखा गया है. So 85 and plus 15, that will be 100%. So I hope you got the clarity. These all things we have already discussed throughout our different sessions. ठीक है, तो उनमें से कोई भी चीजें change नहीं हुई है. Next important thing is syllabus. अगर हम syllabus की बात करें, क्योंकि without syllabus you cannot start your preparation. आपको idea नहीं होगा किस direction में जाना है, क्या चीज, कौन से topics prepare करने हैं. So syllabus is entirely the same. जो भी syllabus हमने discuss किया था पहले different sessions में, syllabus is completely same. Syllabus में कोई भी change नहीं है, weightage में कोई भी change नहीं है, everything is same. ठीक है, यहाँ पर same topic जो हमने discuss किए थे, constitution, law of contracts, criminal law, law of evidence, Indian Evidence Act, code of civil procedure, administrative law and principles of natural justice, jurisprudence and interpretation of statutes, law of torts and consumer protection act, important latin terms and maxims, arbitration and conciliation act, transfer of property act, right, companies act and securities laws. ये सारे हमने discuss किए थे पहले अपने different sessions में. That syllabus is going to be this for phase 1. तो ये phase 1 के लिए syllabus है. If we talk about the syllabus of phase 2, तो phase 2 का syllabus में भी कोई भी change नहीं है, पूरा entirely same है जो कि last 2020 वाले notification में था. 2020 वाले examination के लिए जो भी syllabus था, syllabus is completely same. ठीक है, weightage भी यहाँ पर phase 2 में भी same रहने वाला है. ये वाले जो भी component है, ये आपका syllabus जो अनहाइलाइटेड वाला पोर्शन है, दैट इज द सिलेबस ऑफ योर फेज वन. और यहाँ पे जो हाइलाइटेड वाला पोर्शन है, तो उसमें सिलेबस कुछ ऐड किए गए हैं फॉर फेज टू स्पेसिफिक. और ये इस ये सेम है जो हमने 2020 में जो एग्जाम दिया था, वो सेम ही है इसमें. ठीक है, तो बस ये कंपोनेंट मैंने हाईलाइट किया है, सो दैट यू गेट टू नो दैट कितना कितने कंपोनेंट ऐसे हैं जो आपको फेज टू में अलग से प्रिपेयर करने पड़ेंगे. सो दीज आर द टॉपिक्स विच यू हैव टू प्रिपेयर फॉर फेज टू स्पेसिफिकली. ठीक है, ये हाईलाइटेड वाले जो भी पोर्शन है आप देख सकते हैं, दैट यू हैव टू प्रिपेयर स्पेसिफिकली फॉर फेज टू. Right friends? Now the question is how we are going to help you. ठीक है, in 45 days में आप किस तरीके से exam clear कर सकते हैं. So that is why you, as you all know that we have launched the course of 5000 plus MCQ. ठीक है, हमने यहाँ पर already course ही launch कर दिया है, 5000 plus MCQ course जिसका नाम है, right? And this is for SEBI grade A 2022 for paper 2. Paper 2 की importance हमने discuss की है, that in phase 2 it is 2/3 weightage. ठीक है, 2/3 weightage assign किया गया है paper 2 के लिए in phase 2, and phase 2 के ही marks जो है वो consider किए जाएंगे for the merit. और 85% weightage जो है वो phase 2 का होने वाला है, और 15% weightage जो है वो interview, that is phase 3 का होने वाला है. So you can understand the importance of paper 2, right? So that is why we have launched the practice 5000 plus MCQ course for paper 2 of SEBI grade A legal examination, and that too for phase 1 and phase 2. So this course will cover entire component, entire syllabus of your SEBI grade A legal examination of paper 2. ठीक है, सारा syllabus जो भी आपने देखा है अभी यहाँ पर, phase 1 as well as phase 2, सारे topics part wise, chapter wise, सारी चीजें आपको MCQ के form में यहाँ पर मिलने वाली हैं. Chapter wise MCQs भी आप providing. ठीक है, जो भी chapters आपने देखा syllabus में, आपके chapter specifically mention है, उन chapter wise आपको MCQs you will be given, and you will be given free 500 plus MCQs. ठीक है, यहाँ पे 1/10 of the syllabus, 1/10 of the content, that is out of 5000 MCQs, you will be given 500 MCQs free of cost. That is, for that you do not need to pay anything, right friends? So if you want to enroll for this course, you can check the details of this course, the discount for this course, through the link given in the description box below, right friends? And in case of any query, you can drop us a mail. ठीक है, so this is all for this session friends. So I hope aapki preparation achhi chal rahi hogi, and those who have not started the preparation abhi tak, so friends, this is the good time. You have 45 days for phase 1 from today onwards, so start your preparation. Believe me, you can clear this examination. This is not going to be the
I can say this is not going to be very difficult for you, because being a law graduate, you have already covered more than 90% of the syllabus. ठीक है, being a law graduate, आपने जो भी syllabus है examination का, more than 90% of syllabus you have already covered. So, आपको यहाँ पर जरूरत क्या है, उस चीज को रिवाइज करने की, उस चीज को रिफाइन करने की, राइट, और एग्जाम ओरिएंटेड वे में अपनी प्रिपरेशन को ले जाने की, कि सेबी में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, किस तरीके से चीजें कवर की जा रही हैं, उन उसी डायरेक्शन में, उसी फोकस्ड अप्रोच में यू हैव टू प्रिपेयर. और अगर आपने ये अप्रोच अगर आपने स्टार्ट कर दी, देन बिलीव मी यू कैन क्लियर दिस एग्जामिनेशन वेरी वेल. ठीक है फ्रेंड्स, और वी आर हेयर टू प्रोवाइड यू the complete guidance. We are here with you at every stage of your preparation. In case of any doubt, if you have any query regarding this examination, or if you want to know anything about this examination, so you can make a comment on video, or you can mail us on hello@edutap.co.in, or you can call on this number as well. So friends, we'll come, we will definitely come with another informative and important videos related to SEBI Grade A Legal Officer examination. Till then, goodbye and have a good day.